नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका टीचर्स एजुकेशन कॉर्नर चैनल पर। प्रेरणा आधार डीबीटी ऐप, जिस पर स्टूडेंट एनरोलमेंट का डाटा सभी शिक्षकों ने अपलोड किया था, अब उसी ऐप पर एक और काम, नल जल संतृप्तिकरण का फॉर्म ऑनलाइन फिल करना है। इसकी लास्ट डेट 20 अगस्त 2021 है। आज की वीडियो में हम इसी फॉर्म को बहुत आसान तरीके से भरना सीखेंगे और इस फॉर्म को ऐप पर फाइनल सेव करने के बाद कोई भी बदलाव कहीं पर नहीं हो पाएंगे, इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, और महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर से प्रेरणा स्टूडेंट काउंट मॉड्यूल ऐप को डाउनलोड करेंगे। पहले इस ऐप का नाम प्रेरणा आधार डीबीटी ऐप था, अब इसका नाम चेंज कर दिया गया है। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने पहले से ऐप इंस्टॉल कर रखी है तो आप उसे प्ले स्टोर में जाकर अपडेट कर लेंगे। अब ऐप को ओपन करेंगे, यहाँ पर लॉगिन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है तो आप आराम से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद स्टूडेंट एनरोलमेंट इन्फॉर्मेशन के नीचे नल जल संतृप्तिकरण का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। अगले पेज पर फिर से क्लिक करेंगे। अब आपके सामने विद्यालय में नल जल आपूर्ति सुविधाओं के संतृप्तिकरण का मूल्यांकन फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर आप विद्यालय से संबंधित जो भी सूचना मांग रहा है, जैसे आंगनबाड़ी केंद्र की संख्या, क्रियाशील हैंडपंप, सबमर्सिबल, मल्टीपल हैंडवॉश यूनिट की संख्या आदि, इन सब की सूचना आप भर देंगे। भरने के बाद नीचे सेव एज ड्राफ्ट तब करेंगे जब आपको फाइनल सेव नहीं करना हो। फाइनल सेव करने के लिए चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और सेव के बटन को प्रेस करेंगे। अब फाइनल सेव के बाद इस बार आप कुछ भी चेंज नहीं कर पाएंगे, इसलिए सही डाटा होने पर ही फाइनल सेव बटन पर क्लिक करें। अब आपका डाटा सक्सेसफुली सेव हो गया है, यहाँ पर लिखा भी आ गया है। इसी प्रकार आप अपने विद्यालय का डाटा भर सकते हैं। कोई भी समस्या आने पर आप कमेंट बॉक्स में ही पूछ सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।